अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हमज़ा बुखारी। उम्मीद है सारे ठीक ठाक हो। सो एक दफ़ा फिर नवी मशीन, नवा काम और नवी सैट। मशीन साड़ी का एक चैन उतर गया दुबई साइड से, और अज असें मुसफ़े तो दुबई जा रहे हैं। रस्ते तो तुहानू रोड के हालात विखा रहे हैं, तो बाकी इंशाल्लाह उत्थे जाके तुहानू मशीन की और चैन की कंडीशन विखाने हैं। हाँ जी, तो लत्ते मैंने जी चैन मशीन का या तुसीं आ वेख लो मशीन कित्थे अड़ी पई। हुण इसकी ट्राई करने बा चढ़दा या की करें है सैड है। हुण चैन बेल्टा नाल पा के चिकन लग्या। हाँ जी, यह चेक करो जी, अल्लाह की ताज जी चढ़ गया। हुण साइड तो बाहर बन के सवाना सी, साइड की सूरत हाल भी खाने। ओ चेक करो मशीन, ए सीढ़ियाँ लगियां जनाब। ते है साइड, अस हुण साइड के बाहर मौजूद हाँ, ते ओ मशीन लगी। ते बाकी हुण चैन तो फिलहाल चढ़ गया। अस हुण वापस निकलते हैं। बाकी मुलाकात होती अगली वीडियो च।